سورہ فاتحہ کی اور تین دفعہ قل ھو اللہ کی گزارش ہے. تمام یہ مرحومین جن کے میں نام لے رہا ہوں ان کے احصال ثواب کے لیے. ابرار النساء بنت علی ظفر, سید قیصر علی زیدی ابن نور الہدا, سید اصغر علی زیدی ابن نور الہدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, اياك نعبد واياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين, سيما بقية الله في الأرضين, ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. صلوات پڑھ دیجیے. أما بعد, قال امام جعفر الصادق عليه السلام العبودیت جوہرت کنہا الربوبیہ. ہماری لاسٹ ٹائم کی گفتگو اس موضوع پہ کمپلیٹ نہیں ہوئی تھی. ہمارا موضوع یہ تھا کہ ہم آئیں یہ دیکھیں کہ عبودیت کا, عبادت کا, ورشپ کا کیا فائدہ ہے, نمازوں کا, روزوں کا, حج اور زکوٰۃ کا کیا فائدہ ہے. تو ہماری نمائندگی میں ہمیں ریپرزینٹ کرتے ہوئے یہ سوال فضیل ابن عیاض نے امام سے پوچھا. امام کی خدمت میں حاضر ہوا فضیل اور کہتا ہے کہ فضیل حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ امام, عبودیت کا کیا فائدہ ہے. امام نے اس کو جواب دیا کہ فضیل, العبودیت جوہرت کنہا الربوبیہ. امام نے ایک فارمولا دیا, اس کو کہا کہ فضیل, عبودیت جو ہے اس کا نیوکلیس, اس کی حقیقت ربوبیت ہے. اور لاسٹ ٹائم آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ ربوبیت یعنی کنٹرول, اونرشپ. ایس ربوبیت یعنی ایک ایسی قوت جس کے ساتھ آپ کسی کو پرورش کر سکیں. اس کے بعد ہم نے یہ آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ جب یہ ربوبیت یعنی کنٹرول ہے تو کنٹرول یعنی کیا. دیکھیے, ایک انسان ہے. یہاں ہم دوسرے انسانوں کو کنٹرول کرنے کی بات نہیں ہو رہی. انسان نماز پڑھ رہا ہے تو کیا یہ نماز دوسرے انسانوں پہ کنٹرول دے رہی ہے؟ نہیں, اس کی بات نہیں ہو رہی. یہاں بات ہو رہی ہے کہ خود اپنے اوپر کنٹرول. تو یہاں پر سوال یہ آیا کہ کیا انسان ایک سنگل اینٹیٹی ہے یا کمپاؤنڈ بینگ ہے. تو پھر ہم نے اس کو گئے ہم آتھرائز ڈیلر کے پاس, اور جب ہم نے یوزر مینول کھولا تو ہمیں پتا چلا کہ انسان ایک کمپاؤنڈ بینگ ہے. انسان میں مختلف فورسز ہیں, ایک مینیجر ہے اور مختلف ٹیمز ہیں. اس طرح سے انسان کو ڈیزائن کیا گیا ہے کہ ایک کو مینیجر بنایا گیا ہے اور کہا ہے کہ یہ آپ کے اختیار میں مختلف ٹیمیں ہیں, ان سے کام لیجئے اور اپنے گول کو حاصل کیجئے. یو ول گیٹ دا پروگریس وین یو یوز دیز ٹیمز. کون کون سی ٹیمیں تھیں؟ ایک ٹیم جو تھی اس کو ہم نے کہا تھا قوے شہوانیے, یعنی فورس آف اٹریکشن. ایک قوت کیا تھی؟ فورس آف ریپلشن, قوے غضبیے. تیسری قوت کیا تھی؟ یہ ٹیم ہے ساری, یہ ایک قوت ہے. اس کا مطلب میں نام لے رہا ہوں لیکن اس کے انڈر میں کئی لوگ ہیں. تھرڈ جو ہے وہ کیا ہے؟ فورس آف امیجینیشن, قوے وہمیے. اور چوتھا وہ مینیجر, روح انسانی, جس کی اپنی کریکٹرسٹک ہیں. اب یہ بزرگ ہے, بالکل ایسے ایک کمپنی میں ایک بزرگ کو مینیجر بنایا گیا ہے اور کہا ہے کہ ان لوگوں کو, ان ٹیموں کو کنٹرول کرو. ان کے پاس اپنی خصوصیات ہیں, ان کے پاس حافظہ ہے, علم ہے, ان کے پاس خدا کی
दी हुई क्वालिटीज हैं, शुजात है, रहम है, अतूफत है, मोहब्बत है, ये तारीख सारी क्वालिटीज इनके पास हैं। इनका काम क्या है कि ये कंट्रोल करें इन तमाम टीमों को और प्रोग्रेस हासिल करें। लेकिन होता क्या है कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, जो ये जो टीम है, ये बाज़ औक़ात इन पे कंट्रोल हासिल कर लेती है। बाज़ औक़ात जो फोर्स ऑफ रिपल्शन है वो इन पे कंट्रोल हासिल कर लेती है। बाज़ औक़ात फोर्स ऑफ इमेजिनेशन है वो इन पे कंट्रोल हासिल कर लेती है। तो यहां पर हमें पता चलेगा कि अबूदियत क्या काम करेगी, वो कंट्रोल उनसे लेगी और वापस मैनेजर को दे देगी। ये इसका अबूदियत का काम है। अब अपने बच्चों के लिए ताकि वाजे हो जाए कि ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, आखिर खुदा ने इस तरह कॉम्प्लिकेटेड डिजाइन क्यों किया, इसको भी वाजे किया जाए ना, आखिर डिजाइन ऐसा क्यों है। कोई एक एंटिटी होती सिंगल, क्या कहते हैं, होता है एक इंसान, क्यों कंपाउंड बीइंग है। उसकी वजह यह है कि इंसान एक इस टीम के बगैर उसका सर्वाइवल नहीं था। देखिए मैं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की मिसालें देना शुरू करता हूं आपके सामने। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के अंडर में बहुत सारी मुख्तलिफ फोर्सेस हैं। एक क्या है, एक है फोर्स ऑफ थर्स्ट, भूख की कुव्वत, प्यास की कुव्वत, अट्रैक्शन की कुव्वत, जिनसे मुखालिफ को अट्रैक्ट करने की कुव्वत, जीबा नजर आने की, खूबसूरत नजर आने की ख्वाहिश, आगे बढ़ने की ख्वाहिश, ये सब की सब क्या है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के अंदर आ जाती हैं। अब किस तरह से ये सर्वाइवल के लिए जरूरी है, देखिए इंसान अपने कामों में मगन है, तमाम चीजों में मगन है, अगर अगर उसके अंदर, जिस तरह बाज़ औक़ात बच्चे होते हैं, बच्चे बाज़ औक़ात गेम में इतने मगन होते हैं, हम चाहते हैं कि आइए खाना खा लीजिए, वो कहते हैं नहीं हम गेम में बस बिजी हैं। लेकिन जिस वक्त उनके अंदर भूख उठेगी, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उनको पुश करेगी, अब ये मजबूर हो जाएंगे। यहां पर क्या है, सर्वाइवल की मसला आ जाता है। अब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इनको पुश कर रही है। अच्छा, डिजाइन ऐसा बनाया गया है कि अंदर से एक मैग्नेट है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, दूसरी तरफ एक चीज बनाई गई जिसकी तरफ वो चीज अट्रैक्ट होती है। यानी आप नोट कीजिए, खुदा इतना अरहमर राहिमीन है कि आप नोट कीजिए कि हर वो चीज जो उस बीइंग के लिए जरूरी है, उसमें उसके अंदर लज्जत डाली है उसने। देखिए ये जो आप ही माशाल्लाह इतनी टेस्टी निहारी खा के आ रहे हैं, इस निहारी को आप किसी किसी जो है वो जानवर के सामने रखिए, वो कहेगा ये क्या टेस्ट है। आप किसी उसके सामने रखिए कॉकरोच के आगे, वो कहेगा इसमें कोई टेस्ट है। अच्छा, वो जो कॉकरोच जो चीज खाता है उसमें भी, क्योंकि ये एनिमलिस्टिक वो है, कॉकरोच जो चीज खाता है जिससे उसका सर्वाइवल है, उसमें उसकी लज्जत है, उसको उसमें मजा आता है, लिहाजा वो क्या करता है, उसके अंदर से यही वाली फोर्स आती है खाने के लिए, वो जाता है उसमें लज्जत नजर आती है जिस चीज में उसका सर्वाइवल है। देखा आपने खुदा कितना मेहरबान है कि उसने आपके सर्वाइवल के लिए एक मैग्नेट आपके अंदर रखा और दूसरी तरफ वो चीज रखी जिसकी तरफ वो अट्रैक्ट हो, ताकि क्या हो, आपके सर्वाइवल के लिए वो चीज आप कंज्यूम करें और आपका सर्वाइवल हो सके। देखा आपने खुदा कितना बेहतरीन डिजाइनर है। तो हर जानवर में इसी तरह से, हर जानवर को, हर मखलूक को, हत्ता के दरख्त जो है उसको अपने सर्वाइवल के लिए जो चीज चाहिए उसमें ही उसको अट्रैक्शन है, उसकी अट्रैक्शन, उसकी लज्जत उसमें है, वो उसी चीज को अपनी तरफ खींचेगा। हर जानवर की गिजा के अंदर उसको लज्जत है, दूसरे जानवर को लज्जत नहीं है। तो ये इंशाल्लाह कभी जिंदगी रही तो आपके सामने लज्जत का फलसफा बयान करूंगा कि लज्जत किसकी फिलॉसफी क्या है, उसके पीछे पूरा मैकेनिज्म क्या है, उसके पीछे एक पूरा मैकेनिज्म है कि जिस तरह लज्जत डिवेलप होती है या लज्जत क्या लेके जाती है। एक सलावत पढ़ दीजिए। तो अब ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, फोर्स ऑफ रिपल्शन इसी तरह से है। फोर्स ऑफ रिपल्शन क्या है, मैंने अर्ज किया था आपके सामने, बॉडी चीजों को रिपल करती है, ठीक है। एक चीज फोर्स ऑफ रिपल्शन क्या है, एक तरह से ये सिक्योरिटी गार्ड है जिस्म के अंदर। ये देखते हैं कि जब कोई अटैक हो रहा है, जब कोई मसला हो रहा है, फौरन आप
साइड पर है, अगर कोई अचानक एक हशरा, कोई एक इंसेक्ट आपको काटने लगे, आपका हाथ, आपका ध्यान कहीं और है, आपका हाथ फौरन उठेगा उसको मारने के लिए, वहां पर फौरन आपकी बॉडी रिपल करेगी उसको। अर्ज किया था कि अगर आपके मैदे में कोई चीज ऐसी चली जाए, फौरन वॉमिट होगी, फौरन आपकी बॉडी उसको क्या करेगी, रिजेक्ट करेगी। ये भी देखिए आप, ये जो सारी फोर्सेज है किस लिए बनाई गई हैं, सर्वाइवल के लिए। हर चीज में सर्वाइवल है। एक अट्रैक्शन है एक जिन से मुखालिफ में, इसलिए कि ताकि नस्ल आगे बढ़ सके। अगर ये अट्रैक्शन ना हो, नस्ल आगे नहीं बढ़ती। वरना ये जो प्रोसेस है लेबर और तमाम, इसमें इतने पेन हैं कि शायद कोई कहता मैं शादी ही नहीं करता, असलन शादी नहीं करता, मैं ऐसे ही सिंगल हूं। देखिए शादी करने में रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। कोई अट्रैक्शन रखी जाए ताकि ये एक दूसरे के करीब आए और ये नस्ल आगे बढ़े। देखिए पूरा सर्वाइवल है, ना सिर्फ इंसान का सर्वाइवल है, इस नौ ए बशर का सर्वाइवल है। पूरे इंसान की जो नौ है, जो उसकी नस्ल है, उसको सर्वाइव करना है। अच्छा होता क्या है, होता क्या है कि अब मैनेजर जो है वो बाज़ औक़ात इसको, टीम को स्पॉइल कर देता है। देखे ना होता है ना, बाज़ औक़ात एक बाप है, उसका काम क्या है, छोटे बच्चे को मैनेज करना। मैनेज करने से मुराद क्या है भाई, देखिए मैनेज करने से मुराद खाली ये नहीं है कि डांटना फिटकारना, नहीं ये नहीं है खाली। मैनेज करने से मुराद है कि उसकी नीड्स पूरी करना एक लिमिट के अंदर, ठीक है। बच्चा क्या करता है, एक दफा बाप को कहता है कि मुझे फला ड्रेस चाहिए, बाप उसको ड्रेस दिला देता है, मुझे खाना चाहिए उसको खाना दिला देता है, मुझे फला टॉय चाहिए वो दे देता है लाके। लेकिन बच्चा देखता है क्योंकि अट्रैक्शन है ना, वो कहता है नहीं मुझे ये भी चाहिए, मुझे ये भी चाहिए, मुझे ये भी चाहिए। अब बाप जो है वो यहां पर बाज़ औक़ात क्या करता है, उसको बात मानना शुरू कर देता है। जैसे जैसे उसकी बात मानना शुरू करता है, वो उसकी डिमांड्स बढ़ती चली जाती हैं, बढ़ती चली जाती हैं, बढ़ती चली जाती हैं। अब ये बाप बच्चे को मैनेज नहीं कर रहा, बच्चा बाप को मैनेज कर रहा है, बच्चा बाप को कंट्रोल कर रहा है। यहां पे हम कहते हैं बच्चा स्पॉइल हो गया। बिल्कुल इसी तरीके से बाज औकात ये जो इंटरनल फोर्सेस हैं, ये आकर मैनेजर को ये स्पॉइल हो जाती हैं और मैनेजर को कंट्रोल करने लगती हैं। अब आपके सामने मैं मिसाल अर्ज करता हूं। देखिए अपने बच्चों के लिए जो चीज मैं आज पेश करना चाह रहा हूं, उसको गौर कीजिए। वो क्या है, हमें फलसफा समझ में आएगा कि जब हम कहते हैं कि भाई आखिर ये इस्लाम इतनी रिस्ट्रिक्शंस क्यों लगाता है, क्यों कहता है फला चीज को मत देखो, फला चीज को ना सुनो, फला चीज को ना खाओ, फला काम ना करो, क्यों कहता है। ओके लेट्स सी। अब देखिए जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, उसके जो डोर है, मैंने कहा था ये इनपुट आउटपुट पे कंट्रोल करती है, वो आंख के जरिए चीजों को देख रही है, इनपुट डाटा ले रही है, ठीक है ना। अब शरीयत में है कि जनाब आप नामहरम चीज पे, नामहरम किसी इंसान पर निगाह ना डालें। अब देखते जाइए क्या हो रहा है। यहां पर क्या है कि इंसान के अंदर, मैंने आपसे अर्ज किया था, अभी आपसे अर्ज किया था कि एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है और बाहर एक चीज है जिसकी तरफ अट्रैक्ट होता है, ठीक है। जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो अपनी जगह मौजूद है। आज का मुआशरा क्या कर रहा है, बाहर उसने बहुत ज्यादा वो चीजें जो अट्रैक्ट होने वाली हैं वो रख दी हैं, चारों तरफ मुआशरे के अंदर वही हैं। अब ये बच्चा ईमेल पे जा रहा है, चैट पे जा रहा है, वेबसाइट पे जा रहा है, दूसरी जगह पे जा रहा है, तो उसको उसकी निगाहें पड़ रही हैं चीजों के ऊपर। अब देखिए इसका नुकसान क्या हो रहा है। पहले हम आते हैं आज की मॉडर्न टेक्नोलॉजी के पास, चलते हैं देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। देखिए स्टीवन कोवी एक बहुत बड़ा नाम है इसमें, मेंटल हेल्थ के अंदर, या दूसरे आदमी का मेरे जहन में नाम नहीं आ रहा इस वक्त, मार्क ब्राइडन बेडिन कुछ ऐसी नाम है। ये शख्स जो है आकर जब मेंटल हेल्थ के अंदर मुख्तलिफ टॉपिक्स पे बात करता है, तो एक जगह पे आके ये कहते हैं कि सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है उसकी रेमेडी को, जो इंसान सेल्फ कॉन्फिडेंस हासिल करना चाहते हैं उसके लिए एक फार्मूला देता है। कहता है देखिए मसला आपके साथ ये है कि आपको अगर अपनी मेंटल हेल्थ हासिल करनी है तो देन यू हैव टू एनालाइज द इंटरनल डायलॉग, जो आपके दिमाग में जो डायलॉग, इंटरनल डायलॉग होता है उसको एनालाइज करना पड़ेगा। कहता है क्यों,
कहते हैं इसकी वजह ये है कि जो थॉट्स हैं उसको आपने मॉनिटर करना है। कहते हैं क्यों? कहते हैं इसलिए कि जो बैड थॉट्स हैं वो क्या करती हैं, लीड्स टू बैड बिहेवियर। यहां पर तो चूंकि वो सेल्फ डिफेंस की, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस की बात कर रहा था, तो यहां पर वो कहता है कि मिसाल के तौर पे आपने एज्यूम किया कि आप फला चीज में लैकिंग है, ठीक है, आपने कहा कि मैं मिसाल के तौर पे जब मैं माइक पे आता हूं तो मेरे लोग मुझे देख रहे होते हैं, मेरे पसीने छूटने लगते हैं, आपने इसको सोचा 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 सोचा, ये थॉट जो है ये कन्वर्ट टू लीड्स टू बिलीव, जितना आप सोचेंगे ये बिलीव लीड्स टू बिहेवियर, ठीक है, कनेक्शन है, थॉट्स बिलीव बिहेवियर, इसने ये कनेक्शन कहा। कहता है ये कनेक्शन अगर आप तोड़ दें, बल्कि कहता है अब आप ये करें कि जो गुड थॉट्स हैं वो क्रिएट करें अपने अंदर, कहें मुझ में ये चीज, ये क्वालिटी है, आप बोलते रहें, ये कहते रहें, अपने आप को यकीन दिलाएं, जब आप ये बोलते रहेंगे अपने दिमाग के अंदर इंटरनल डायलॉग लेके आएंगे, इस पे बात करेंगे, ये बिलीव बन जाएगा और ये आपका बिहेवियर बन जाएगा, इस तरह आप कॉन्फिडेंस हासिल कर लेंगे। ठीक है, देखिए अब ये हम यहां से हमने फार्मूला क्या लिया, अभी हमने फार्मूला सिर्फ इनसे लिया, हमारा हमारी ये जो गुफ्तगू है सेल्फ कॉन्फिडेंस के बारे में नहीं है, हम बात कर रहे हैं क्या कि हम जहन के अंदर एक प्रोसेस है, हमने वो फार्मूला देखा, इन्होंने कहा जी कि बैड बिहेवियर लीड्स टू बैड थॉट्स लीड्स टू बैड बिहेवियर, ये कहा इन्होंने। अच्छा आइए हम चलते हैं 1434 साल पहले, होता है ना, क्या कहते हैं, आप बैठते हैं गाड़ी के अंदर पीछे जाते हैं, हम भी जाते हैं टाइम मशीन में बैठ के पीछे जाते हैं, पीछे जाके देखते हैं तो अमीरुल मोमिनीन कुछ कह रहे हैं। आप देखते हैं कि स्टीवन कोवी क्या कहते हैं, जो है 1400 साल के बाद इन्होंने क्या डिस्कवर किया है, और उधर अमीरुल मोमिनीन क्या कह रहे हैं। अमीरुल मोमिनीन कहते हैं कि अपने थॉट्स के ऊपर निगाह रखो, फारसी में कहते हैं मराकिबत फिक्र बाशिद, अपने जो फिक्र है उसका ख्याल रखो, उसको उसकी टेक केयर करो, उस पर निगाह रखो। अमीरुल मोमिन से पूछा क्यों, अब आप देखिए लिंक देखते जाइएगा, अमीरुल मोमिन कहते हैं ये जो थॉट है दैट विल कन्वर्ट टू कन्वर्सेशन। अच्छा देखिए कन्वर्सेशन वो नहीं होती जो बोली जाती है खाली, कन्वर्सेशन दो तरह की होती है, एक जबान के जरिए कन्वर्सेशन करना, एक इंटरनल माइंड के अंदर कन्वर्सेशन होना। स्टीवन को भी क्या कह रहा है, थॉट्स आई, आप इंटरनल डायलॉग के ऊपर वो करें, आप बिहेव करें, इंटरनल आपके दिमाग के अंदर एक कन्वर्सेशन हो रही है, ठीक है। अमीरुल मोमिनीन क्या कह रहे हैं, अपनी थॉट्स को ख्याल रखो, इसका ख्याल रखो, इसको ना अपने हदों से निकलने दो, क्यों, दैट विल कन्वर्ट टू कन्वर्सेशन। उसके बाद फिर दूसरा जुमला कहते हैं अपनी कन्वर्सेशन मराकिबे गुफ्तारत बाश, फारसी में कहते हैं अपने जो गुफ्तगू है, अपनी जो आपकी जो कन्वर्सेशन है उसका उसका ख्याल रखो। अमीरुल मोमिन से पूछते हैं क्यों ख्याल रखूं, कहते हैं इसलिए कि वो आपके एक्शन बन जाएंगे। बस स्टीवन कोवी यहां तक पहुंचा था, इमाम कह रहे हैं नहीं ये आपके एक्शन बन जाएंगे। अभी हम इसको प्रैक्टिकली अप्लाई करेंगे, हम इंशाल्लाह लेके जाएंगे पीछे, एक यानी केस स्टडी करेंगे इसके ऊपर आके, ठीक है ना, एक चीज लेके आएंगे, उसके बाद हम देखेंगे एक निगाह डाली गई है उसके बाद क्या हुआ है, ठीक है। अब इमाम ने क्या कहा, अपने थॉट्स, थॉट्स लीड्स टू कन्वर्सेशन, कन्वर्सेशन लीड्स टू एक्शंस, अभी एक्शंस, एक्शन लीड्स टू हैबिट्स। इमाम कहते हैं अपनी एक्शन का ख्याल रखो, हर चीज को हर स्टेप के ऊपर वो कह रहे हैं कि ठीक है अगर यहां मिस्टेक हो गई, यहां मिस्टेक हो गई, अपने एक्शन का ख्याल रखो, अगर इसका ख्याल नहीं रखोगे तो ये बन जाएगी आपकी हैबिट। अच्छा अमीरुल मोमिनीन अब तो ज्यादा हो गया, उससे ज्यादा हो गया, छोड़ दें अब उसको, स्टीवन को भी बेचारा रो रहा होगा, नहीं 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 अमीरुल मोमिनीन है, अमीरुल मोमिनीन है, बस मासूम है, खुदा की हुज्जत है इस जमीन के ऊपर, किसी को बताने की जरूरत नहीं है मुझे, ये क्या कहते हैं इमाम है, सिर्फ कलाम खुद बोलेगा, खुद अमीरुल मोमिनीन कहते हैं इंसान जबान खोलता है तो पता चलता है पीछे कौन है, खुद अमीरुल मोमिनीन बता रहे हैं, एक फार्मूला देके जा रहे हैं, आपने किसी को जरूरत नहीं है किसी का बायोडाटा किसी से लेने की, आपको अमीरुल मोमिनीन कहते हैं
अपनी हैबिट्स का ख्याल रखो। क्यों अमीरुल मोमिनीन? कि जो हैबिट्स लीड्स टू पर्सनैलिटी, ये पर्सनैलिटी बन जाती है आपकी। अमीरुल मोमिनीन बस खत्म करें, पर्सनैलिटी बन गई, ना ना ना, अपनी पर्सनैलिटी का ख्याल रखो। दैट लीड्स टू डेस्टिनी, ये आपकी सरनविश्त है, ये आपका अंजाम है। देखा आपने, थॉट, कन्वर्सेशन, एक्शन, हैबिट, पर्सनैलिटी, डेस्टिनी, ये डेस्टिनी है। देखा आपने कितना ऑटोमेटिक प्रोसेस है। यहां पर ये नहीं हो रहा कि क्या कहते हैं जहन्नुम के अंदर एक आग तैयार की जा रही है स्पेशल से। नहीं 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 नहीं, नहीं। बिल्कुल गलत ख्याल है। जहन्नुम इंसान के साथ है। इस वक्त हम जो मौजूद हैं, या जहन्नुम है हम क्रिएट कर रहे हैं, या जन्नत क्रिएट कर रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं। इसको ओपन होगी जब हम ये जिस्म से अलग होंगे। अब आइए हम केस स्टडी में लेके जाते हैं। आंख ने नामहरम को देखा। देखिए हमारे आज का जो बच्चा है उसको चैलेंज बहुत है, जहां उसको फैसिलिटीज हैं कि इल्म जो है आज, ये इल्म, ये वाले इल्म जो है आज से पहले डिस्कवर नहीं थे, किताबों में थे, छुपे हुए थे। ठीक है, ये वाले इल्म आप बुजुर्गों से पूछ लीजिए, ये वाला इल्म पहले नहीं सामने आया था। आज यूथ को हमारी जहां पे ये एडवांटेज है कि इल्म जो है वो खुल के सामने आ रहा है, और उसके यानी उनके मजीद पौधे उसके अंदर शकूफे निकल रहे हैं, वहां उसके साथ मुश्किलात भी हैं। आज हम जिस सोसाइटी में जिंदा हैं, वेस्टर्न सोसाइटी, वो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है। देखिए कैपिटलिस्ट सोसाइटी के अंदर आपको मैं अब जो मैं आपके सामने बात बयान करने जा रहा हूं, इसलिए ताकि आपको पता हो कि कैपिटलिस्ट सोसाइटी क्या है। देखिए कैपिटलिस्ट सोसाइटी का महवर, सर्किल, उसका सेंटर पॉइंट क्या है? उसका कैपिटल है, पैसा है। किसी भी शख्स का दिल आपके बच्चे के लिए नहीं, उसका दिल जलता के कहता आपका बच्चा बोर है, मैं उसके लिए एक मूवी बना दूं। नहीं, वो जो भी चीज बनाएगा, जो चीज प्रोड्यूस करेगा, उसको रातों रात मिलियनर बनना है, इसलिए बना रहा है वो। अच्छा, वो जब बनाने जाएगा तो वो चीज बनाएगा जो के बिके, जिसकी डिमांड हो। ठीक है, उसकी स्टडी है कि गरीजे, इंस्टिंक्ट्स किस चीज की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। वो आपके लिए, बच्चे के लिए कार्टून बनाएगा तो वो कार्टून इसलिए नहीं बनाएगा कि उसका दिल आपके बच्चे के लिए जल रहा है, जो आपके बच्चे को जो है वो चाहता है कि आपका बच्चा जो है एक कार्टून देखे ताकि खुश हो जाए। नहीं, उसको उससे पैसा बनाना है, और पैसा बनाने के लिए उसको ऐसी अट्रैक्शन चाहिए। उसको पता है कि अंदर एक मैग्नेट है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। अब चीज बाहर एक ऐसी रखी जाएगी जो इसके अट्रैक्ट हो। छोटा सा बच्चों को कार्टून देख ले, मैं अपने बच्चे को कहता हूं, तुम ये जो निंजा टर्टल देख रहे हो, निंजा टर्टल में जो ये अप्रैल साहिबा आ रही हैं, ये जो अपना ड्रेस पहन रही हैं और जिस तरह से ये एक्शन दिखा रही हैं, व्हाट इज दिस फॉर? ये जो क्या कहते हैं, जो मेल कैरेक्टर आ रहे हैं, मस्कुलर मेल कैरेक्टर आ रहे हैं, ये किस लिए आ रहे हैं? ये वही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को खींचने के लिए है। आप इर्द गिर्द अपने देखिए, फैशन डिजाइनर वो कपड़े डिजाइन किए जाते हैं जिससे आजा वाजे हो, और ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ये जो मैग्नेट है, ये खींचे। आप में जो एमबीए कर रहे हैं उनमें से यकीनी तौर पे कुछ लोग मार्केटिंग में जो एमबीए कर रहे हैं वो इस चीज को गवाही देंगे कि मार्केटिंग के अंदर ये चीज बताई जाती है कि वो चीज आप मार्केट करें जो अट्रैक्शन लेके आए। मैं इससे ज्यादा मिंबर का तकाजा नहीं है कि मैं आगे कुछ कहूं। ये सिखाया जाता है, आज की एजुकेशन ये है। ये कैपिटलिस्ट एनवायरनमेंट में रह रहे हैं आप। आप टीवी खोलें कार्टून, आप रेडियो खोलें, आप क्या कहते हैं मूवी लगाएं अपने बच्चे के लिए, आप अपने बच्चे को किसी स्कूल में भेजें, हत्ता के अगर किसी जगह पे बिलबोर्ड लगा हुआ है तो उसके ऊपर भी चीज जो बिक रही है वो बिक रही है जो आपको इस मैग्नेट को अट्रैक्ट करे। अच्छा, क्या नुकसान है इसका? करे अट्रैक्ट नहीं। अब देखिए नुकसान, देखिए क्या है इसका। क्यों निगाह को, ना महरम पे निगाह को इस्लाम ने हराम करार दिया? क्यों हराम करार दिया? देखिए प्रोसेस में आ जाइए हम उसी, ये जो हमारा फार्मूला है इसमें हम केस स्टडी करेंगे, इसमें रखते जाएंगे और कन्वर्ट करते चले जाएंगे, देखते हैं क्या होता है। एक सवाल पढ़ते,
यानी हम एक निगाह से पर्सनैलिटी डेवलप हो रही है, देखें कैसे हो रही है। एक बच्चा आता है नामहरम पे निगाह डालता है, जवान आता है, बच्चा तो नहीं, जवान आता है नामहरम पे निगाह डालता है, नामहरम पे जो निगाह डाली फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ने उसका स्नैपशॉट लिया, क्योंकि ये अट्रैक्शन है वहां लज्जत मौजूद है, ठीक, स्नैपशॉट लिया, पिक्चर्स आ गई। पिक्चर किसको दी उसने? कुए वहमिये को, डेवलपमेंट टीम को। डेवलपमेंट टीम ने उसको मुख्तलिफ पिक्चर्स ली, उसने इसको प्रोसेस किया, फिर क्या हुआ, एक अंदर दिमाग में कन्वर्सेशन शुरू हुई। पता है जवानों को, सब पता है, आप लोगों को भी पता है, अंदर कन्वर्सेशन शुरू हुई। कन्वर्सेशन शुरू हुई उसके बाद क्या हुआ, एक्शन बना, एक्शन आया सामने मुख्तलिफ सूरतों में, मुख्तलिफ सूरतों में, मैं मेंबर का तकाजा नहीं है कि मैं बोलूं, मुख्तलिफ सूरतों में एक्शन आए, यानी अब निगाह उधर ही उठ रही है, दिल उधर ही जा रहा है। देखिए एक्शन का मतलब ये नहीं होता हाथ और पैर का एक्शन, दिल का एक्शन भी होता है, दिल अट्रैक्ट उधर हो रहा है, निगाह उधर जा रही है। उसके बाद क्या हो रहा है, उसके बाद आपने, इमाम ने कहा था थॉट्स का ख्याल रखना, थॉट्स का ख्याल नहीं रख पाए, बन गई कन्वर्सेशन, कन्वर्सेशन का ख्याल रखना नहीं रख सके, बन गई क्या, एक्शन, एक्शन का ख्याल कर लो, अब देखो दिल कहां जा रहा है, देखो आंखें कहां जा रही हैं, देखो कहां, क्या कहते हैं, तुम्हारा जो है ना अट्रैक्शन हो रही है, इसका ख्याल नहीं रखा, हैबिट बन गई, अब हैबिट बन गई है, अब सोचना नहीं पड़ता, अब डायलॉग की जरूरत नहीं है, अब खुद ब खुद जाती है। देखिए ना हैबिट क्या होती है, आप अक्सर ड्राइविंग करते हैं एक ही रूट के ऊपर ड्राइव करते हैं, अपने घर से अपने जॉब तक, आपको जरूरत नहीं सोचने की, आप चलते रहते हैं। हाँ मुसीबत होती है जिस दिन आप घर चेंज कर लेते हैं, पहले दिन आप वापस जा रहे होते हैं अपने घर, अब खुद ब खुद आपका गाड़ी जा रही होती है पुराने घर की तरफ, हैबिट इस तरह से होती है, सोचने की जरूरत नहीं है, डायलॉग की जरूरत नहीं है, हैबिट में कन्वर्ट हो गई। अच्छा अब हैबिट हो गई, उसके बाद क्या हुआ, यही हैबिट पर्सनैलिटी बन गई, यही पर्सनैलिटी क्या हुई, दोजख बन गई। अच्छा क्या हुआ, अर्ज किया था ना, लेकिन दीन की वैल्यू क्या है, चाहे रिलीजियस हो या नॉन रिलीजियस, रिलीजियस हो या नॉन रिलीजियस, सबको इस प्रॉब्लम का शिकार है, ठीक है। अब क्या हुआ, ये जवान, इसकी हैबिट ये बन चुकी है, यहां पर क्या होगा, मियां बीवी के दरमियान चीटिंग शुरू होगी, फ्रॉड शुरू होगा, झूठ शुरू होगा, अब चीज पसंद नहीं आ रही, बाहर तो हर वक्त डेकोरेशन पीसेस लगे हुए हैं, वो वाइफ तो बेचारी डेकोरेशन पीस ही बन के नहीं रह सकती हर वक्त, अब डेकोरेशन पीस देख के आ रहा है बाहर, आदमी फरारी देख के आ रहा है, घर में टोयोटा खड़ी हुई है, क्या करेगा वो उसको, क्या करेगा वो उसको, ये मुआशरा है हमारी, हमारी ये मुसीबत है हमारी, हम मुंह खोलते हुए हमें डर लगता है, बोलेंगे लोग कहेंगे ये क्या मौलाना ने जो ने शुरू कर दिया, आइए बस आइए मौला की तारीफ करके जाइए, क्या मसला है आपके साथ, हम देखें, हम अपनी माओ बहनों को सबको कहते हैं, देखें आप इसका हिस्सा ना बने इस प्रोसेस का, कभी भी आप वो अट्रैक्शन प्रोवाइड ना करें। देखा आपने कहां से कहां जाती है बात, अब ये इबादत क्या करती है, इबादत को कंट्रोल देती है आपको, क्यों, इमाम ने क्या कहा था, ख्याल रखना ख्याल रखना ख्याल रखना ख्याल रखना, वो ख्याल रखना होता है। अब देखा आपने, अब हम वापस जाएं ना कुरान के ऊपर, तो अस्सलातु तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर, सलात आके क्या कहते हैं, फहशा और मुनकर से रोक देती है। आप कहते हैं ना मोमिन, कहेंगे मोमिनीन जो है, मोमिनीन भी इस प्रोसेस से गुजरते हैं, मोमिनीन की निगाहें भी पड़ती हैं, लेकिन मोमिनीन क्या करते हैं, कंट्रोल कर लेते हैं। कौन कंट्रोल करता है, आप कंट्रोल नहीं करते, आपकी नमाज आपको कंट्रोल करती है, आपकी इबादत आपको कंट्रोल करती है, ये कंट्रोल देती है आपको। देखा आपने, फलसफा समझ में आया, ना महरम पे निगाह ना डालने का क्या कहते हैं, क्या फलसफा है। आइए, हमने कहा हम तो केस स्टडी करेंगे आज, सारी कान पे आ जाइए, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है अंदर, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, उसको फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, हर चीज जो ब्यूटीफुल होती है, ब्यूटीफुल वो चीज होती है जिसमें एक बैलेंस होता है,
एक बैलेंस होता है, देखे ना, इसीलिए लोगों का ब्यूटी जो है एक रिलेटिव टर्म है, एक रिलेटिव टर्म है। हर इंसान के नजदीक ब्यूटी का मेयार मुख्तलिफ है। उसकी आंख जिस चीज में बैलेंस देखती है वो कहती है ये ब्यूटी है, ठीक है। इस तरह से म्यूजिक को इस तरह से क्रिएट किया जाता है कि उसके अंदर एक बैलेंस होता है, रिदम डाली जाती है उसमें। अब कान उसमें, ठीक, अब देखिए इनपुट आ रही है, अब वही इनपुट आ रही है थॉट कन्वर्सेशन। अच्छा ये क्या काम कर रहा है, ये क्या काम कर रहा है, आप नोट कीजिए, ये काम करता है जो शराब काम करती है। शराब मुख्तलिफ अंदाज में काम करती है, मुख्तलिफ अंदाज में काम करता है। ये क्या है, ये आपका, आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं, ये इंसानी सोल के लिए एडविल है, बल्कि एडविल से ज्यादा कोई अगर पावरफुल हो तो मैं उसका नाम लेता, इलीव है ये। आप कहेंगे इलीव मौलाना क्या हो गया आपको, मैं कहा हाँ सही है, इलीव क्या है, पेन किलर कहते हैं आप उसको, एक्चुअली वो पेन किलर नहीं है। अगर कोई डॉक्टर हजरात है तो वो इसकी तस्दीक करेंगे कि इलीव पेन किलर नहीं है, पेन हाइडर है। पेन किलर एक भी दवाई नहीं है, पेन को किल ही नहीं करती कोई, क्या करती है, एक चीज को हाइड कर देती है। क्यों, आपने इलीव ली, आपका पेन हाइड हो गया, अब पेन हाइड हो गया और इन द मीन टाइम आपको वक्फा मिल गया कि आपका इम्यून सिस्टम उसके साथ फाइट कर रहा है, अंदर एक फाइट हो रही है, अंदर फाइट हो रही है। अगर आप इलीव नहीं लेंगे तो आपको जो अंदर गड़बड़ हो रही है उसका पता चल रहा है, ठीक है। आपको कहा गया है कि आपने ऐसी खिड़कियां लगा ली कि बाहर की आवाज अंदर नहीं आए, बाहर जंग हो रही है, जंग हो रही है इस घर के अंदर, जंग हो रही है, आपने खिड़कियां ऐसी लगा दी साउंड प्रूफ कि बाहर आवाज नहीं जा रही, बाहर ऐसा लग रहा है माशाल्लाह देखें कितने घर पुरसकून है। हमारे भी होता है ना, बहुत सारे आते हैं बाहर से जब यहाँ पर, कहते हैं देखें माशाल्लाह मौलाना देखें आप तरक्की, देखें आप कितनी खूबसूरत सड़कें हैं, कितना सुकून है, कितना सब। मैंने कहा ये साउंड प्रूफ खिड़कियां अगर हटा दें तो पता चले अंदर से क्या, अंदर क्या चल रहा है, यहाँ पर अंदर कहानी क्या चल रही है। ये साउंड प्रूफ खिड़कियां लगी हुई है, इलीव के डोज लगे हुए हैं यहाँ पर मुख्तलिफ। अब क्या हो रहा है, मौसीकी क्या करती है, मौसीकी क्या करती है, आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या सैड करती है या आपको हैप्पी करती है, वो रूह को नम करती है, पेन हिडर है। अब क्या हो रहा है, इंसान के अंदर जैसे ही ये फोर्सेस बगावत करती हैं, एक गवर्नमेंट समझ लीजिए, उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, फोर्स ऑफ रिपल्शन है, फोर्स ऑफ इमेजिनेशन है, इनमें और रूह में एक फाइट होती है, अंदर एक फाइट है लगातार। मौसीकी शराब क्या करती है, वो साउंड प्रूफ खिड़कियां हैं, वो आपको पता ही नहीं चलने देती कि अंदर क्या हो रहा है। आप समझ रहे हैं, मैं इस गाने की वजह से सैड हो रहा हूं, अंदर पता चला अंदर एक आग लगी हुई है, अंदर वो हो रहा है। आप देखिए बहुत सारे लोग जो अपने आप को अल्कोहल में डुबो लेते हैं, ठीक है, हफ्ते में 5-6 दिन तो लगे रहते हैं सुबह से लेकर शाम तक काम में, जिंदगी इस तरह है कि ताकि क्रेडिट कार्ड के बिल पे किए जाए। उसके बाद जब वीकेंड आता है, अब अंदर से जो है वो अंदर नजर आना शुरू होती है, वो फाइट जो अंदर है, बेचैनी है अंदर, क्योंकि रूह जो है उसकी रिक्वायरमेंट्स है। वर्शिप अगर नहीं करेगी वो खुदा की तो वो एक मरीज है, उसको तकलीफ हो रही है। देखिए दर्द, दर्द अल्लाह की नेमत है, अल्लाह की नेमत है दर्द। ये दर्द आता है तो पता चलता है कि वो प्रॉब्लम है। मैं जब सिएटल में था तो एक केस क्या कहते हैं आया था एक बच्ची का, कि जिसका नर्व सिस्टम कुछ खराब हो गया था, उसको दर्द पेन नहीं होता, उसको पेन फील नहीं होता था। स्कूल वालों के लिए, एडमिनिस्ट्रेटर्स के लिए एक मुश्किल पैदा हो गई थी कि ये बच्ची कभी अपना हाथ काट ले, अपना हाथ जला ले, इसको तो पता ही नहीं कि क्या हो रहा है, क्योंकि पेन होगा तो पता चलेगा कुछ हो रहा है। देखिए पेन एक अल्लाह की नेमत है। अब ये जो अंदर पेन हो रहा है उसके, वो अल्कोहल में डूबा हुआ है, मौसीकी में डूबा हुआ है, गेम में डूबा हुआ है, गर्क है किसी चीज के अंदर। देखा आपने कि क्या हुआ, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक चीज थी, अंदर थी, उसका कसूर नहीं था, लेकिन वो उसने क्या किया, तवज्जो वहां देना शुरू कर दिया, अपने मैनेजर को उस काम में लगा दिया, प्रोग्रेस रुक गई, उसको डिजाइन किसी और काम के लिए किया गया था, वो लगा हुआ इन कामों के अंदर। एक सलावत पढ़ दीजिए, देखिए यही काम आप सारी फोर्सेस को लेना शुरू कर दीजिए। मैं आपके सामने, अब टाइम कम है मैं उससे एतराज करता हूं, लेकिन आप देखिए पेट की कुव्वत, शिकम की वो जो है, शिकम भी इसी तरह से। आपके सामने एक इंसान के सामने खाना आया, ठीक है, अब क्या है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मौजूद है, भूख मौजूद है अंदर, ये अट्रैक्शन है, ये भी लजीज है,
अब ये इंसान जो है वो कहते हैं खाओ, ये उधर से अंदर से अंदर वाला बच्चा कहता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वाला खाइए इसको, ये खाना शुरू करते हैं। मैनेजर का काम ये है कि इसको बैलेंस रखे, वो बैलेंस नहीं रख पाता, ये खाते रहते हैं खाते रहते हैं खाते रहते हैं खाते रहते हैं। अब क्या हुआ, उसके कुछ अरसे बाद बीमारियां, सबसे ज्यादा पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे मैदा बीमारियों की जड़ है, डायबिटीज, स्ट्रेस। अब मैदा इतना भरा हुआ है, अब ये मैदा जब भर गया तो अब रूह के पास टाइम ही नहीं है, उसके पास टाइम ही नहीं, इतनी अंदर स्ट्रगल हो रही है, वो मैदा पूरा जिस्म उसी को कंज्यूम करने में लगा हुआ है मुस्तकिल, की इबादत कौन सी इबादत, तवज्जो नहीं है किसी चीज की तरफ, नींद की तरफ जा रहा है वो इंसान। हर चीज जब ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन या इमेजिनेशन जब ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, जब ये सारी की सारी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है तो क्या होता है, इसके कंट्रोल से बाहर हो जाती हैं, और जब कंट्रोल से बाहर हो जाती हैं तो क्या होता है कि अंदर एक बीमारी शुरू हो जाती है, जो रूह है वो कैद हो जाती है, और रूह को आजाद कौन करवाता है, इबादत। एक सलावत पढ़ दीजिए, बारे दीगर सलावत। देखिए आज रिक्वेस्ट की गई थी कि आज इंशाल्लाह हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का की मजलिस पढ़ी जाए, तो मैं आपके सामने एक वाक़या अर्ज करता हूँ। एक जाकिर होते हैं, जाकिर हैं मशहद के, ये जो है कहते हैं कि मैं आयतुल्लाह उल उज़्मा हाज सैयद मोहम्मद हादी मीलानी की खिदमत में बैठा हुआ था, इन साहब की खिदमत में बैठा हुआ था, मीलानी साहब जो थे, और कहते हैं मर्जे आली कदर शिया हैं, और मैं इनकी खिदमत में था, तो एक कपल आया अपने बच्चों के साथ, कोई इनको लेके आया, वो आके कहने लगे कि हमें इस्लाम कबूल करना है। अब मैं, मुझे अथेंटिसिटी इसकी यही है कि ये जाकिर ने बयान किया, ये जो यहाँ होते हैं उन्होंने बयान किया कि मैं मौजूद था और मैंने ये देखा। तो वो आए, कपल आया, आने के बाद वो कहने लगा आयतुल्ला मीलानी से कि आगा हम इस्लाम कबूल करना चाहते हैं, क्रिश्चियन थे, इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। आयतुल्ला मीलानी ने कहा भाई आपको क्या इस्लाम की तरफ रुझान कैसे हुआ, तो उन्होंने एक किस्सा सुनाया जो सुनने वाला है। कहने लगे कि हम, हमारी बेटी जो है जवान बेटी, इसकी जो टीनेजर थी, टीनेजर जो बेटी है हमारी, इसका एक एक्सीडेंट हुआ, और इस तरह से एक्सीडेंट हुआ कि इसका, इसकी जो रिब्स हैं वो ब्रेक्स हो गई, जो पहलू है बहुत बुरी तरह जख्मी हो गया, बहुत बुरी तरह जख्मी हुआ। डॉक्टर ने कहा कि ये बहुत मुश्किल है इसको हील करना, अलबत्ता ये है कि दवाइयों से हील नहीं होगी, इसकी सर्जरी करनी पड़ेगी। अच्छा, बच्ची थी, टीनेज थी, उसने कहा कि नहीं मैं, बहुत पेन होगा, मैं नहीं जा रही, और खर्चा भी बहुत था, तो वो कहती है कि मैं नहीं कर रही सर्जरी। तो कहते हैं ठीक है, आप पेरेंट्स कहते हैं शायद कुछ दिनों में समझ जाए तो फिर ले आएंगे हम उसको। डॉक्टर भी कहते हैं अलबत्ता सर्जरी में पता नहीं किस हद तक कामयाबी हो, लेकिन बहरहाल इतने पैसे लगेंगे और सर्जरी हो। अब कहते हैं कि ये लड़की तकलीफ में तड़पती रहती है। इस घराने में एक कोई खातून का, ईरानी खातून का आना जाना था, काम करती थी या जो भी उनका वजह थी, उनका नाम उन्होंने कहा है बीबी नाम था उनका। ये लड़की एक दफा उनसे शिकवा करती है कि बीबी मेरे बहुत दर्द होता है इसका, कोई इलाज है इसका? डॉक्टर तो जो है वो इतने पैसे ले रहे हैं, अब ठीक है मैं ऐसा करती हूँ कि मैं अपने पास ये जो मेरी फंड्स हैं मैं इनको जमा करती हूँ, मैं भाई और बाप से कुछ लेकर मैं इसका इलाज करवा लेती हूँ। तो बीबी कहती है कि हाँ नहीं, एक डॉक्टर तो है और तुम्हारे पैसे भी खर्च नहीं होंगे। कहने लगे कौन है? कहने लगे देखो तुम रोते हुए थोड़ा देर तसव्वुर करो, एक और एक थी कोई जिनका पहलू जख्मी था, बस ये कहा करो ए फातिमा शिकस्ते ये पहलू, फारसी में उन्होंने उनको कहा ए फातिमा शिकस्ते ये पहलू, पहलू शिकस्ते, बस ये कहा करो। अब ये लड़की को पता नहीं क्या हुआ, ये अब तकलीफ में थी और कोई इसके सामने चारा भी नहीं था, तो अब यही चीखती रहती ए फातिमा पहलुए शिकस्ते, ए फातिमा पहलुए शिकस्ते।
अच्छा ये बीबी भी देखा इन्होंने कि ये तो यकीन लेके आ गए इसके ऊपर। अच्छा पहले ही उनको कहती है कि देखो मैं सैयद हूं, मेरी जद्या जो थी वो ये थी, और उनका पहलू जो है इस तरह से जख्मी था, बस तुम ये कहा करो। अब ये जो खातून होती हैं घबरा जाती हैं, ये जाती हैं एक तरफ कोने में बैठ के रोना बैठ रोना शुरू कर देती हैं। कहती हैं या फातिमा जहरा या बीवी, मैं एक जर्मनी की एक आलमानी को, आलमानी कहते हैं वहां पर, जर्मनी वाले को, मैं आपकी एक मरीज को आपके घर पे लेके आई हूँ, मेरी लाज रखिए। बहरहाल अब ये लड़की यही बस इसका वर्द यही होता है, या फातिमा पहलुए शिकस्त, या फातिमा पहलुए शिकस्त। बहरहाल ये खानदान कोट करता है कि हम भी जब बच्ची इतनी ज्यादा वो थी हम भी मुतासिर हुए, हम भी ये कहने लगे। कुछ दिनों के बाद देखा कि बच्ची जो है अंदर से खुशी से चीखती हुई बाहर आती है, कहती है बाबा बाबा मेरी चीज सही हो गई। कहती क्या हुआ बेटा? कहती है कि एक खातून आई जो मुहज्जबा थी, जिन्होंने चादर ओढ़ी हुई थी, उन्होंने मेरे पहलू पे हाथ फेरा, उन्होंने कहा जाओ उठ जाओ उठ जाओ जाओ। उन्होंने कहा आप कौन है? कहा मैं वही हूं जिसको तुम सदा देती थी, जिसको तुम आवाज देती थी। तो कहते हैं बस मैं उसके बाद हमने जाहिर है मालूम किया, हमने देखा इस्लाम को, हमने स्टडी किया और हम आपकी खिदमत में आए हैं ताकि हम इस्लाम लेके आए। देखिए हजरत फातिमा का जो गम है वो कितना अजीम गम है। अल्लामा सैयद बाकिर ये बेटे हैं आयतुल्ला हुज्जत सैयद मोहम्मद हिंदी के। आयतुल्ला सैयद हिंदी का जो इंतकाल हुआ है वो 1329 हिजरी में हुआ है, तकरीबन समझ लीजिए आज से 104-105 साल पहले। इनके बेटे नकल करते हैं, अल्लामा सैयद बाकिर नकल करते हैं, कहते हैं कि मैंने एक दफा हजरत वली असर को शबे गदीर की, ईद गदीर की रात थी, मैंने आपको हजरत हुज्जतुल्लाह को अपने ख्वाब में देखा। आपने ख्वाब में देखा कि आप बहुत उदास और अफसरदा हैं। मैंने कहा आगा क्या बात है, आप बहुत उदास और अफसरदा हैं, जबकि आज तो लोग जो हैं वो ईद मना रहे हैं। इमाम ने फरमाया कि मैं अपनी मादर की याद में, अपनी माँ की याद में अफसरदा हूँ, उनके साथ जो जुल्म हुआ मैं आज भी उस पर अफसरदा हूँ। फिर यहाँ पे इमाम एक शेर कहते हैं अरबी में, उसको कहते हैं कि ए सैयद बाकिर ला तरानी इतखस्त ला व अलाहा बातल बैत अल अहजान बैत सुरूर। कहते हैं ए सैयद बाकिर खुदा की कसम तुम कोई मुझे नहीं देखेगा कि बैतुल अहजान के बाद, वो जो रंज का घर है उसके बाद मैं खुशी के घर में दाखिल हूं जब तक कि मैं उसका इंतकाम ना लूं। यहां पर ये सैयद बाकिर बेदार होते हैं, उसके बाद ये एक बैत एक शेर पूरी शायरी का एक कसीदा पढ़ते, एक एक मरसिया हजरत जहरा के लिए पढ़ते हैं जिसके मुख्तलिफ शेर हैं, जिसको इस शेर को उसमें उन्होंने शामिल किया है। तो बहरहाल अर्ज करने का मतलब ये था कि हजरत जहरा इस पूरे सिलसिले की पहली मजलूमा है। अर्ज किया था आपसे कि करबला का आगाज सन 61 हिजरी में नहीं हुआ है, करबला का आगाज 11 हिजरी में हो गया था। हजरत जैनब ने यही कहा था कि करबला सकीफा से स्टार्ट हुई है, और वही हुआ है कि सकीफा के बाद इन मलऊनों ने इमाम का हक छीना है। और यहां पर हजरत जहरा एक शिया के तौर पे आगे आई है, एक विलायत मदार के तौर पे आगे आई है, इमाम को एक तरफ बिठाया है और अब हजरत जहरा का किरदार शुरू होता है। हजरत जहरा घर घर जा रही हैं, एक एक अंसारी को बोलती हैं कि आप तो गदीर में थे, आपने तो क्या कहते हैं बैत की थी, सिर्फ सिर्फ सुना नहीं था खुतबा, आपने बैठ के 3 दिन वहां इमाम के हाथ पे बैत की थी, आपने बैत तोड़ दी। अब लोग कहते हैं कि यार सैयदा अगर आप पहले आ जाती तो हम आपकी बात मान लेते, अब तो हमने अबू बकर की बैत कर ली, आपका दिल टूट जाता है, वाकई ना आप बहुत क्रिया करती हैं, आप वैसे ही रंजीदा थी अपने बाबा की रहलत से, आप बहुत रंजीदा थी बहुत रंजीदा थी। हत्ता कि एक दफा कहते हैं कि बिलाल आते हैं एक दफा शाम से वापस, बिलाल छोड़ के जा चुके हैं, बिलाल शियान इमाम अली में से हैं, लेकिन ये लोग सब इतने गरीब हैं कि इनका बस नहीं चलता मदीना में,
لہٰذا یہ کسی نہ کسی بہانے سے یا تو چلے جاتے ہیں یا ایک گوشہ نشین ہو جاتے ہیں. بلال شام چلے گئے تھے, ایک دفعہ ان کو یاد آتی ہے, واپس آتے ہیں, کہتے ہیں مجھے وہاں خواب میں رسول اللہ نظر آئے. انہوں نے کہا کہ بلال تو ہماری ملاقات کو نہیں آتے. بلال واپس آتے ہیں, جب بلال آتے ہیں تو حضرت فاطمہ کے گھر میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے. بلال کو حضرت فاطمہ سلام کہلواتی ہیں, کہتی ہیں بلال بہت دن ہو گئے بابا کی یاد آ رہی ہے, ایک اذان تو دو. بلال رونے لگتے ہیں, اذان دینا شروع کرتے ہیں, ادھر اذان دینا شروع کرتے ہیں, ادھر حضرت فاطمہ بے ہوش ہو جاتی. لوگ بھاگتے ہیں بلال کے پاس, بلال اذان روک دو, حضرت فاطمہ ہلاک ہو جائیں گی, ان کو اپنے بابا کی یاد آ رہی ہے. تو حضرت فاطمہ پہ ایک رنج تھا جو ٹوٹا ہوا تھا ان کے دل پر. ادھر یہ لوگ حق غضب کر لیتے ہیں, اس پہ بس نہیں کرتے. اب اس کے بعد ان کا یہ اصرار ہوتا ہے کہ امام علی کو بلایا جائے, ان سے بیعت لی جائے. قنفذ کو بھیجتے ہیں, امام علی کو بلا کے لاؤ. قنفذ آتا ہے, امام کہتے ہیں کہ میں نے پیغمبر اکرم سے وعدہ کیا ہے, میں تفسیر لکھ رہا ہوں, میں نہیں آؤں گا ابھی. قنفذ بار بار آتے ہیں, اب یہ صاحب غضبناک ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں لکڑیاں اکٹھی کرو. لکڑیاں اکٹھی کی جاتی ہیں, کہتے ہیں خالد بن ولید کو بلاتے ہیں, قنفذ کو بلاتے ہیں, دوسرے لوگوں کو بلاتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں آج ضرور بیعت لوں گا. جب یہ لے کے لکڑیاں لے کے دروازے پہ آتے ہیں, حضرت فاطمہ آتی ہیں. آپ علی کو کہتی ہیں آپ بیٹھیے, آپ بیٹھیے, میں آپ کا دفاع کروں گی. آپ آتی ہیں دروازے پہ, کہتی ہیں شخص واپس لوٹ جا, تجھے نہیں معلوم کہ یہ وہ در ہے جس پہ رسول اللہ آ کے سلام کرتے تھے, اس پہ آگے کہتے تھے السلام علیکم یا اہل البیت النبوہ. ارے بدبخت تجھے نہیں معلوم. یہ بخت اور غصے میں آتا ہے, آگ لگاتا ہے, غصے میں دروازے کو دھکا دیتا ہے.